दोस्तों, मैं डॉक्टर डब्लू आप लोग के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। साथियों, आज बात करेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक सर्दी, जुखाम, खांसी और बुखार के ऊपर। क्या सर्दी, जुखाम, बुखार को, खांसी को होम्योपैथिक दवा से ठीक किया जा सकता है? जी साथियों, आज बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। इस पर हम लोग चर्चा करेंगे कि सर्दी का मौसम चल रहा है, ठंड का मौसम चल रहा है, बहुत से लोग परेशान हैं, बहुत से बच्चे परेशान हैं, बार बार सर्दी हो जा रहा है। बहुत से बड़ों लोगों में भी बार बार सर्दी हो जा रहा है ठंड की वजह से। अंग्रेजी दवा, एलोपैथी दवा का सेवन करते हैं, ठीक हो जाता है, फिर से हो जाता है। ऐसी स्थितियों में साथियों हम लोग क्या करें? कुछ होम्योपैथिक दवा मैं आपको बताऊंगा जो आपको घर पर रख सकते हैं। घर पर रख करके उसको कुछ दिन सेवन करने से किसी भी प्रकार का सर्दी, खांसी, जुखाम और बुखार को ठीक किया जा सकता है साथियों। तो सबसे पहले साथियों बता दें, जो पहली मेडिसिन बहुत ही महत्वपूर्ण मेडिसिन है, जो कि ठंड के टाइम में बहुत ही उपयोगी है। ठंड चल रहा है, इसलिए ठंड से बचें। बहुत ही ठंडा मौसम है, ठंड बहुत पड़ रहा है, इसलिए सबसे पहली जो दवा है, बहुत ही महत्वपूर्ण दवा है साथियों, वो दवा है एकोनाइट। एकोनाइट 30, एकोनाइट 30 पोटेंसी में लीजिए। उसको 2-2 बूंद करके 3 बार। एकोनाइट कब लेंगे साथियों? जबकि थोड़ा सा भी ठंड में जाने से, थोड़ा सा भी हवा लगने से सर्दी हो गया, नाक से पानी गिरने लगा, सर में दर्द होने लगा, सूखी खांसी होने लगी, ऐसी स्थितियों में साथियों बदन में दर्द होने लगा, ऐसी स्थिति में एकोनाइट 30 दिन भर में 4 बार लें, बिल्कुल ही आराम होगा साथियों। 2 या 3 दिन लेने में बिल्कुल ये ठीक हो जाएगा। घर पर रखें इसको, बहुत ही आरामदायक मेडिसिन है। दूसरी जो बहुत ही महत्वपूर्ण मेडिसिन है साथियों, वो है एंटिमटाट 30। एंटिमटाट 30 बहुत से बच्चों में देखा जा रहा है कि छाती में कफ जम गया है, छाती में घड़घड़ाहट है, बलगम अंदर जम गया है, बिल्कुल निकलने का नाम ही नहीं ले रहा है, और खांसने पर सूखी खांसी भी हो रही है, सांस ले रहा है बच्चा तो घड़घड़ की आवाज़ आ रही है, लग रहा है कि छाती के अंदर बिल्कुल बलगम जम गया है। वैसी स्थिति में साथियों हम लोग एंटिमटाट 30 को दिन भर में 4 बार देंगे, बिल्कुल ही बच्चा 2 या 3 दिन में ठीक हो जाएगा। उसके साथ साथियों एक 2 बायोकेमिक दवा का नाम बता देता हूँ, जो बच्चे में किसी भी प्रकार का सर्दी और बुखार हो, किसी भी प्रकार का सर्दी हो, नया हो या पुराना, या बुखार हो, कितना दिन भी पुराना बुखार हो, उस स्थिति में दोनों दवा ही बहुत ही कारगर दवा है साथियों। पहला दवा है फेरम फास्ट 6X और दूसरी दवा है काली मयूर 6X। एक गोली फॉर्म में आता है साथियों, बायोकेमिक दवा है, बहुत ही अच्छा दवा है, बिना साइड इफेक्ट के इसको ले सकते हैं। इस दवा का फिर से नाम बता दें, फेरम फास्ट 6X, काली मयूर 6X। 2-2 गोली करके बच्चों को अगर लेना हो तो 2-2 गोली करके 3 बार या 4 बार भी ले सकते हैं, 1 चम्मच सुसुम पानी में, गुनगुना पानी में। साथियों ये दोनों ही गोली, दोनों ही दवा बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसको आप 10 या 15 दिन सेवन करने से किसी भी प्रकार का सर्दी, बुखार, लाभ तो आपको 2-4 दिन में ही मिलेगा, लेकिन 10 से 15 दिन आप सेवन कर दीजिएगा, इसको चला दीजिएगा, तो आपका सर्दी बुखार बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा साथियों। तीसरी दवा जो बहुत ही महत्वपूर्ण दवा है साथियों, आर्सेनिक 30, बहुत ही महत्वपूर्ण दवा है। आर्सेनिक 30 को हम लोग कब लेंगे साथियों? आर्सेनिक 30 के बारे में हम लोग जानते हैं कि जब सर्दी या खांसी थोड़ा पुरानी हो जाए, थोड़ी सी पुरानी हो जाए, कुछ दिन बीत जाए, 5 दिन 7 दिन बाद ठीक ना होने का नाम ले, थोड़ा थोड़ा बुखार रह रहा हो साथ में, और गर्म पानी, नाक से गर्म पानी गिर रहा हो, बदन में दर्द हो रहा हो, थोड़ा सा बेचैनी सा महसूस हो रहा है, और जब जो पानी गिर रहा है वो नाक के त्वचा को छील दे रहा हो, वैसी स्थिति में साथियों आर्सेनिक 30 4 बार लेने से आपको बिल्कुल ही राहत होगी। 4 बार 5 से 10 दिन लें, जब स्थिति ठीक हो जाए इस दवा को आप बंद कर दें साथियों। चौथी और बहुत ही महत्वपूर्ण दवा साथियों जो है इपिकाक 30। इपिकाक 30 हम लोग उस स्थिति में साथियों यूज करेंगे जब छाती के अंदर, चेस्ट के अंदर बच्चों में या वयस्कों में या बड़ों में घड़घड़ाहट की आवाज़ आए, घड़घड़, और दम फूलने की स्थिति बनी रहे, श्वास फूलने लगे, श्वास कष्ट होने लगे, वैसी स्थिति में साथियों इपिकाक 30 को हम लोग दिन भर में 4 बार लेंगे, बच्चों को भी दे सकते हैं 2-2 बूंद 4 बार, बिल्कुल ही हमारा सर्दी, खांसी या कफ ठीक हो जाएगा, सांस फूलना भी कम हो जाएगा, जिसको दमा भी बोलते हैं,
दम लेने पर श्वास कष्ट हो रहा है, वैसी स्थिति में साथियों बहुत ही आराम मिलेगा। 5वीं दवा साथियों जो बहुत ही महत्वपूर्ण दवा है स्पोंजिया 30, स्पोंजिया 30 जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण दवा है। इसको हम लोग तब यूज करेंगे साथियों जब देखेंगे कि मेरा सूखी खांसी है, बिल्कुल खांसी सूखी है, बहुत दिनों से बना है, खांसी ठीक नहीं हो रहा है, खांसी सुखा गया है, एलोपैथी दवा खाने से या अंग्रेजी दवा खाने से मेरा खांसी सूख गया है। वैसी स्थितियों में पता चलता है कि मेरे चेस्ट में कफ जम गया है, निकल नहीं रहा है, निकलने का नाम ही नहीं ले रहा है। उस स्थिति में साथियों स्पोंजिया 30 को हम लोग प्रयोग करेंगे। स्पोंजिया 30 प्रयोग करने के बाद कफ बिल्कुल ढीला हो जाएगा और कफ आपके म्यूकस, जो कफ को म्यूकस भी बोलते हैं, मुंह के द्वारा खखारने पर निकल जाएगा, बार बार खखारने से निकलने लगेगा, पैखाना के रास्ता से भी निकल जाएगा और सर्दी खांसी आराम हो जाएगी। धन्यवाद साथियों।